अगर आप गले दर्द, खांसी, जुकाम या टॉन्सिल से परेशान हैं तो एक होम रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिए। लीजिए एक छोटा सा पेड़ा, नॉर्मल रोटी की तरह उसको बेल लीजिए, चीनी या फिर जगरी से उसको कीजिए फिल करने के बाद कीजिए लॉक, उसको बनाइए नॉर्मल पराठे की तरह बेल लीजिए, प्री हीटेड तवे पर उसे डालिए, सिकने के बाद उस पर लगाइए देसी घी, दोनों साइड से अच्छे से उसको सेक लीजिए। सेकने के बाद इसको आप खाइए चाय, कॉफ़ी या फिर दूध के साथ। बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। इससे आप इसको खाने से आपका 50% या 70% आपका गला ठीक हो जाएगा, टॉन्सिल गायब हो जाएंगे, जुकाम में भी आराम होगा। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने कमेंट होममेकर रेशमा में ज़रूर भेजिए। ऐसी और इफ़ेक्टिव होम रेमेडी देखने के लिए जुड़े रहिए होममेकर रेशमा के साथ।